उसे खुले मैनहोल में धक्का दिया गया और वह 15 फीट नीचे गिर गया। लेकिन सुरंग उबलते पानी और एक लीक हो रही पाइप से निकल रही भाप से भरी हुई थी। मैनहोल को एक वेंट स्टैक से ढका होना चाहिए था, लेकिन किसी तरह उसे हटा दिया गया था और वह आदमी सीधे उबलते पानी में गिर गया। उसके शरीर का 60% जल गया था और सुरक्षित स्थिति बनने में समय लगा। दुर्भाग्य से वह जलने से मर गया और उसके पड़ोसी को दूसरी डिग्री हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया।